दोस्तों, बहुत से लोगों को लगता होगा कि ये बन क्या रहा है। तो मैं आपको बता दूं, ये सीड ड्रिल है जिससे खेतों में गेहूँ, चना ये सब चीज़ें बोया जाता है। ट्रैक्टर से चलता है और ये जब जाम हो जाता है चल के, जो तू इसमें कूड़ा कचरा सब भर आग जाता है, तो है, इसको हम लोग खोदते हाथों हैं, बनाते हैं, पर मुझे फिर इसको तैयार करते हैं। ये जलने भी का वही काम हो शौक रहा है। ये है, पूरी मशीन जाम हो गई थी, जलने इसको हम लोगों का ने खोल के पूरा शौक साफ़ सफाई किया है, है, फिर उसको उसी तरह से मरने बना रहे हैं। ये सीड ड्रिल है से गेहूँ बोने की। कहीं